गाइस स्वागत है आपका मेरे नए वीडियो में। मैं हूं बियरगिस और वापस आ चुका हूं जंगलों के बीचों बीच। ये देखो हमें मिली है मछलियां, खतरनाक पिराना। ये आपको सिर्फ इंडिया में खोला में ही मिलेंगी और क्या ही बताएं, हम यहाँ पे इतने वीडियो फोटो बना रहे हैं। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। सो आज मैं और विशाल भाई, आज हम दो ही हैं। आज रोनाल्ड नहीं है हमारे साथ, कोई नहीं रोनाल्ड, तो ये सब देख रहा होगा, मिस कर रहा होगा हमें। और आज हम लोग जा रहे हैं कोर्शियोंग, क्योंकि मैं पहले भी जा चुका हूँ बट आज मैं इस भाई के साथ जाऊँगा क्योंकि आज मुझे थोड़ा और अंदर तक जाना है। उस समय रात हो गई थी, मतलब 5 बज गए थे हम लोग को, तो हम अंदर नहीं जा पाए थे। और आज हमें जाना है जस्ट उधर, और आज हम उसके बस जस्ट अपोजिट खड़े हैं। सो आज का ब्लॉग थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम दोनों हैं और जल्दी भी होगा क्योंकि आज हम लोग ज़्यादा डिले नहीं करेंगे। सो मिलते हैं आपको सिनेमैटिक और थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट के साथ। हंस तो रहा हूँ पर थक सा गया हूँ, नहीं जाना वहाँ पे जहाँ से मैं गुम हो गया हूँ। हंस तो रहा हूँ पर थक सा गया हूँ, नहीं। सो गाइस अभी हम लोग पहुँच चुके हैं रोहिणी टोल प्लाज़ा और अब हम कोर्शियोंग नहीं जाएंगे, अब हम लोग जाएंगे एक वाटरफॉल की तरफ, जो मैं इस भाई को सरप्राइज़ दे दिया हूँ कोर्शियोंग के नाम पे कि कोर्शियोंग जा रहे हैं। अब इसको वाटरफॉल लेके जाऊँगा मैं। अच्छा जगह है, लोकल जगह है, जहाँ मैं पिछली बार नहीं जा पाया। इसको कोर्शियोंग जाने का बहुत मन था। कोई नहीं पढ़ते हो, कोई नहीं इसको मैं छलावे में रखा हूँ एक तरीके से। और अभी लाइक अप्रोक्स यहाँ से अभी हमें 10 किलोमीटर और जाना पड़ेगा क्योंकि वो जगह हमें नहीं पता। अभी हमें ट्रैकिंग भी करना पड़ेगा, साइकिल बाहर रखेंगे, हम एक्सप्लोर करेंगे। ये व्लॉग छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि मैं इसको झूठ बोल के लेके आया कि मैं कोर्शियोंग जा रहा हूँ। बट हम लोग हैं अभी रोहिणी में। अगर टाइम मिला तो, अगर वेदर अच्छा हुआ तो हम लोग जाएंगे क्योंकि आप लोग देख सकते हो भाई लिटरली बहुत गर्मी है। आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ गाइस, मैं आज जाने का मन था मेरा कोर्शियोंग में, मैं इसको चुतिया बना के लेके आया बट कोई नहीं। और वाटरफॉल जाएंगे पर उससे पहले कोई चीज़ दिखा, इतनी गर्मी हो रखी है ना, इतना धूप है पूरा, लाइक बहुत ही गर्म है। हम लोग इसी मौसम में साइकिलिंग के ऊपर से कपड़ा बहुत गर्म कर रहा है। और आप हालत देखिए हमारा, ये टैनिंग, लाइक जितना काला था ठीक था बट ये और काला कर दे रहा है। मेरा भी देखिए गाइस, फर्क देखिए गाइस, काला हो गया। जो लोग बोलते हैं ना इजी है साइकिलिंग करना, एक बार साइकिलिंग करने आओ। और इतना धूप है ना कि मुझे लगता है ना मैं आज और काला हो जाऊंगा। कोई फ़र्क पड़ता है नहीं बट स्टिल मैं आपको वाटरफॉल दिखाऊंगा क्योंकि अब हमें एक्सप्लोर करना है। आज कुछ नया जगह, आपको कुछ नया वीडियो मिलेगा देखने के लिए। जो पहाड़ के पीछे वाटरफॉल है। तो गाइस अभी हम लोग हैं रोहिणी में और मेरा रोहिणी का छोटा सा पानी का, जहाँ पे क्या बोलते हैं, वाटरफॉल बोल सकता हूँ मैं एक तरीके से। और लाइक अब यहाँ पे मुँह धोएंगे, उसके बाद ऊपर निकलेंगे क्योंकि आज का यहाँ का हम लोग सोचे थे खाएंगे पियेंगे, मैगी वगैरह खाएंगे, पर ये जगह बंद है। तो यहाँ का व्यू एंजॉय कीजिए। तेरे बिना रुक जाऊंगा। सो गाइस अभी हम लोग पहुँच चुके रोहिणी और अभी हम लोग खड़े हैं एक अनुष्का और विराट कोहली के पोस्टर के पास। और मैं आज आप लोगों को बताऊंगा हम लोग वाटरफॉल कैसे जाएंगे। और ये है हमारे कैमरामैन विशाल। और अगर लाइक इन फ्यूचर पे आप लोग को अगर यहाँ पे आना हो ना ये वाटरफॉल, तो आपको ये दुकान दिख रहा है, यहाँ पे ये आंटी की दुकान है, अच्छी आंटी है, हम लोग को चाय वगैरह भी अच्छे से देती है। लाइक आप यहाँ पे आके खा पी सकते हो अपना सब चीज़। हम लोग साइकिल पार्क कर दिया है और अब यहाँ से ना हम लोग आपको व्यू दिखाता हूँ। लेट्स गो। और ये हम जा रहे हैं सो गाइस स्वागत है आपका मेरे नए वीडियो में। मैं हूं बियरगिस और वापस आ चुका हूं जंगलों के बीचों बीच कैमरामैन विशाल के साथ। और इनके हाथ में ये है मछली, आपको दिखाते हैं हम। ये हमने 4 मछली पकड़ी है, इसको घर जाके पालेंगे, ठीक है। एक आंटी बहुत जिद करती है कि उनको मछली चाहिए तो उनको दे देंगे हम। और ये पीने का पानी
और अब हम यहाँ से चलेंगे आगे और आपको दिखाएंगे वाटरफॉल। अब हम लोग निकल चुके हैं जंगल में लिटरली। अब हमें पता नहीं हम क्या करने वाले हैं, बट हम जो करने वाले हैं बहुत अच्छा करने वाले हैं। जो चीज़ हमारा अधूरा रह चुका था आज हम वापस पूरा करने वाले हैं। बोला तो गया यहाँ से 5 मिनट लगेगा वाटरफॉल पहुँचने में। लेट्स सी कितना टाइम लगता है। आ जाओ दोस्तों यहाँ बहुत ही मकड़ी है। यहाँ की मकड़ियों से सावधान। पता नहीं क्यों बहुत डर लग रहा है, बट दोस्तों ये रास्ता बड़ा ही कठिन है पर इसमें मज़ा बहुत आने वाला है। चलिए मेरे साथ। ये जंग हमें जीतनी है। तो गाइस आप देख सकते हैं ये रास्ता बड़ा ही कठिन है और मेरे तेरे नाम वाले बाल, बट हमें वहाँ तक जाना है और अभी हमें हमारा लक्ष्य पूरा करना है। अब वैसे भी देख सकते हो हम आधे पानी में हो चुके हैं गायब, बट बड़ा ही आनंदित है, मज़ा आ रहा है। आपको आगे मिलते हैं। तो गाइस मुझे पता नहीं आप लोगों ने क्या बहाना दिया हो घर में घूमने के लिए, बट मैं तो निकल लेता हूँ। मेरे पास टाइम ही टाइम है, वेला हूँ, नल्ला हूँ, बेरोजगार हूँ। आप मतलब मेरे जैसा मत बनिए। अगर आप मेरे साथ बनेंगे तो आप दुनिया घूमेंगे। मैं नहीं चाहता कोई और दुनिया घूमे, पर पता नहीं मेरे मुंह में जो आ रहा है वो बोल रहा हूँ। बट आप जगह देखिए, बड़ा ही बेहतरीन जगह है, मज़ा आ रहा है। ना जीना भी है दोनों का तुमसे ही वास्ता। मैं ही तो हूँ तेरा पता है, दूसरा ना कोई रास्ता। मुझे इतना बताए कोई कैसे तुझे से दिल ना लगाए कोई। तू चंचला तू कामिनी तू पद्मिनी तू रागिणी तना मना तमाझिया तुझी। तो गाइस अभी हमें ये वाला पहाड़ पार करना है और हमें बहुत आगे जाना है। लिटरली मज़ा आ रहा है, बट आपको दिखाते हैं आगे का व्यू। ओ भाई गाइस अब मेरे पीछे देख सकते हो, अभी हमें बहुत आगे जाना है, इसको और पार करना है। और यहाँ पे भाई मकड़ी है भाई, क्या दिखाऊं आपको। यहाँ पे मकड़ी है जो आपको दिख नहीं रहा होगा। एक तो मकड़ियों से हमारी हालत ख़राब है, ऊपर से भाई मुझे ये बता, हाँ हम लोग कोर्सिंग जाने का गलत अगर मना करके अच्छा किया कि नहीं? अच्छा किया ठीक है, हम लोग मज़ा कर रहे हैं। अब हमें अच्छा लग रहा है। हम आपको दिखाते हैं आगे कुछ नया जगह देखिए गाइस। यहाँ आना चाहते हो आप लोग? आज देखिए हम लोग के साथ कॉन्टेक्ट कीजिए हम लोग के साथ आराम से। तो साथियों हम आ चुके हैं जंगलों में। ये पहाड़ को हम चीर के आज हम अपने डेस्टिनेशन पहुंच के रहेंगे। भले ये जगह बहुत ही मज़ेदार लगती है पर खतरों से भरा हुआ है ये जगह। ये देखो हमें मिली है मछलियाँ, खतरनाक पिराना। ये आपको सिर्फ इंडिया में खोला में ही मिलेंगी। और क्या ही बताएं, हम यहाँ पे इतने वीडियो फ़ोटो बना रहे हैं। बहुत लोग होते हैं जो बोलते हैं भाई टाइम नहीं है। उनके लिए बस एक ही चीज़ बोलूँगा, घर बैठो चूड़ियाँ पहनो, तुम्हारा कोई काम नहीं है। और ये ब्लॉग बहुत ही रोमांचक होने वाला है क्योंकि वापस से आपका बियर गिल्स आ चुका है एक नए एपिसोड के साथ, जो है हमारा इंडियन जंगल। हम लोग ट्रैवल करेंगे चप्पा चप्पा। अगर ये वीडियो में 1K व्यूज़ आएंगे तो लिटरली हम सहारा डेजर्ट जाएंगे, जो हम आपको अगले वीडियो में दिखाएंगे। बट आप यहाँ का व्यू चेक कीजिए कितना ही बढ़िया है। तो साथियों पानी पीना ज़रूरी है।
पानी की कमी नहीं होनी चाहिए शरीर में। तो मिलते हैं हम आपको आगे। अरे साथियों, ये सिग्मा मेल कुछ नहीं था, ये कभी कभार क्यूट बनना पड़ता है, बट बनिएगा नहीं बी अ मैन। कोई नहीं। सही में अटक गया, सही में अटक गया। बंद कर कैमरा। मोह के धागे तेरी उंगलियों से जाऊं मुझे, कोई टोह टोह ना लागे, किस तरह गिरहा ये समझे। ये जीना भी ना जीना भी है दोनों का तुमसे ही वास्ता। मैं ही तो हूँ तेरा पता, है दूसरा ना कोई रास्ता। मुझे इतना पता है कोई, कैसे तुझे खड़ा हूँ आज भी वहीं, क्योंकि फिर बेकरार है। खड़ा हूँ आज भी वहीं, कि तेरा इंतजार है। छू लो जो मुझे तुम कभी, खोने जाऊं मैं रात दिन, नजरों में तुम आप से। कह दो जो तुम एक बार, मेरे वापस तुम मेरे, नजरों में तुम आप से। सच में मैं मर जाऊंगा, सच में मैं मर जाऊंगा। मुझे कोई टोह टोह ना लागे, किस तरह गिरहा ये समझे। ये जीना भी ना जीना भी है दोनों का तुमसे ही वास्ता। मैं ही तो हूँ तेरा पता, है दूसरा ना कोई रास्ता। मुझे इतना पता है कोई, कैसे तो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं, हम लोग पहुंच गए अपने हिडन वाटरफॉल, और जितना सोचा था उससे कहीं ज़्यादा अच्छा है। हम लोग को रूट अच्छे से बता दिया गया इस बार, इसलिए हम पहुंच गए हैं। कैसा लगा? बहुत बढ़िया रहा गाइस। मज़ा आ गया भाई। Town road, I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse. तो गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं फाइनली अपने सीक्रेट वाटरफॉल। यार इट इज भाई, तुम लोग घर में बहाने देते रहो और मैं घूमते रहूंगा, ये जिंदगी है भाई। क्या बोलता है? सही है भाई। अच्छा हुआ हम कोर्सिंग नहीं गए, अगर हम कोर्सिंग जाते तो हम ये सब चीज़ नहीं देख पाते। ये भी कर्सिंग ही है, ये इसके लिए कोर्सिंग गए। ये भी कर्सिंग ही है। और गाइस, अभी तो धूप भी आने लग गया है लिटरली। अब हम नहाएंगे, बहुत ठंडा पानी है, थोड़ा बच के। अगली बार अगर कोई आएगा मैं अभी अच्छे से बता दूंगा कैसे आए कैसे नहीं आना है। हवा भी बहुत चल रहा है, ठंड भी बहुत लग रही है, बट लिटरली मज़ा आ रहा है भाई, मज़ा आ रहा है भाई। तो गाइस, जाकर व्यू एंजॉय करो। लिटरली ये धूप आ गया ना हमारा ना ब्लॉग में चांद लगा दिया। नशा तेरी अखां विचों आवे मैनू, मैं वेखिया बड़ा हणायो लत्तां विचों आवे मैनू। Riding on a tractor, lean all in my blood. Cheated on my baby, you can go and ask her. My life is a movie, तो गाइस, नहा लिया, सब चीज़ में मज़ा आ गया। इसका लोकेशन मिल जाएगा। हैप्पी हैप्पी हम लोगों ने घूमा, मज़े किया, नहाया धोया, सब चीज़ किया, पर हमने गंदगी नहीं फैलाई। हमने भी खाया पिया, दूसरों की तरह गंदगी नहीं फैलाया जाता है यहाँ पे। और भाई, इस बेचारे का क्या वो चश्मा गुम हो गया। कोई नहीं, घूमने आया था, दे दिया, कोई नहीं, अब नया खरीदेगा कोई नहीं। बट ये प्लेस देखो, ये सीक्रेट तो अब सीक्रेट नहीं रहेगा क्योंकि ये सीक्रेट था। बट मैं बोल रहा हूँ, अगर ये जगह आना ना आप लोग,
तो गंदगी बिल्कुल मत करना, क्योंकि वो सीक्रेट तो रिवील हो चुका है, बात वो नहीं है। बस ये जगह कभी गंदगी मत करना आप लोग। बाकी आओ घूमो, मैं आपको बता दूंगा कैसे आना कैसे नहीं आना है। तो मिलते हैं आपको आगे। तो गाइस ये सब जगह देख रहे हो, ओए माँ, और मैं गिर गया उसके प्यार में। भाई यहाँ पे बहुत फिसलन है, आराम से आना। भाई मेरे बम में लग गया यार, बहुत गंदा लगा यार। ये बहुत फिसलन वाली जगह है, आराम से आना। जैसे मैं गिरा हूँ वैसे आप मत गिरना, बहुत रिस्की एरिया है भाई, संभल के आना पड़ेगा। कोई नहीं, मैन वर्सेस वाइल्ड में आपका स्वागत है। मैन वर्सेस वाइल्ड में आपका स्वागत है। मिलते हैं आपको आगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। तो गाइस देख रहे हो, टार्जन बन के रिकॉर्ड करना पड़ रहा है क्योंकि फिसलन बहुत है। अब आपको मिलते हैं हम, थोड़ा और वीडियो दिखाते हैं। रुको पहले नीचे उतर जाते हैं हम। तो गाइस एज यू कैन सी, हम यहाँ मछली पकड़ रहे हैं क्योंकि हमारा एक्वेरियम खाली हो चुका है। हम पिछली बार मिरिक से लेके आए थे, तो मिरिक वाली मछली जिंदा है, एक बची है अभी, और हम मछली पकड़ रहे हैं। और अभी तक हमने 2 मछली पकड़ ली है, पर अफसोस इस पानी में ग्लूकोन डी था, हमारी मछली को ज़्यादा एनर्जी मिलेगी। और ये लौंडा अभी भी मछली पकड़ रहा है। एक साइज का पकड़ूंगा, दिखाऊंगा आपको। देख सकते हो अभी तक मछली हमने रखा। ओ भाई कितनी मछली, ये देखो टेक्निक क्रिस गाइस, क्रिस 3 गाइस, क्रिस 4 गाइस, क्रिस अभी कितने मछली? ओ बेटे भाई, इस बंदे ने इतनी सारी मछलियां कर दी ना इसमें, देख सकते हो भाई। अरे बैठ की अभी भाई क्रिस मिल गया गाइस, फिर से मिल गया भाई। ओ शिट, मुंह दिखा भाई क्रिस। ओ फक भाई क्रिस, शिट भाई क्रिस, ये मछली पकड़ने में एक्सपर्ट है यार भाई। सो गाइस आप लोग को मेरे पीछे पोस्टर दिख रहा है ये, और ये आपको रूम्बा होटल दिख रहा है अंडी का। यहाँ से आपको आना है, ये रहा जगह, हम लोग साइकिल पार्क किए हैं, और ये इसके नीचे से बस होते हुए आपको कुछ नहीं करना है, आपको चलते जाना है। आपको बस रोड मिल जाएगा यहाँ से सिर्फ 200 मीटर जितना, एक तरीके से आपको ट्रैकिंग करना है, फिर आपको मिल जाएगा अच्छी जगह। क्रिस गाइस, ये रहा आंटी का दुकान। तो गाइस ये आंटी का दुकान है। आंटी क्या नाम है? रूम्बा होटल ना? रूम्बा होटल। यहाँ पे आप आ सकते हैं, यहाँ पे चाय मस्त मिलती है। हम लोग यहीं पे स्टे किए, हमने अपना बाइक मतलब साइकिल बाहर पार्क किया है, और बस यहाँ से कुछ नहीं। अगर आपको तब भी नहीं समझ में, आंटी से पूछना, आंटी बता देगी रास्ता। और आपको यहाँ पे छोटा सा डॉगी भी दिख जाएगा। ओए ओए ओए, छोटा सा डॉगी, इसका नाम कुकू है। क्या नाम है आंटी का? कुकू। इसका नाम कुकू है। बड़ा लग गया। तो गाइस अब जब भी आओगे यहाँ पे आना, खाना पीना, अपना बाइक बाहर पार्क करना, यहाँ से निकल लेना, और मैं आपको आगे बता रहा हूँ। एज यू कैन सी मैं हूँ अभी, ये आपको दिखेगा रूम्बा होटल जो होगा। ये आप ये पोस्टर देख लो, याद रख लो, ये दोनों कपल्स को याद रख लो, दोनों चुतियों को, मतलब इसको ठीक है। आपको आना है नीचे, मेरे ये रोहिंग्या रोड से आना सीधा, जो कॉर्सिंग जाता है, और आपको इसके नीचे से बस वहाँ से होते हुए चले जाना, और कुछ नहीं करना है बस, और क्या। और इतना ही था आज के ब्लॉग में। मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक लिए बाय बाय। और आगे खाते पीते दिखाएंगे अभी आपको हम। सो गाइस, होप यू गाइस एंजॉय द ब्लॉग। इतना ही था आज के ब्लॉग में। हम लोग गए, अपना वाटरफॉल का जगह ढूंढ लिया हमने, और बियर गिल्स भी बन के हम सब चीज़ कर लिया। भाई ने अपना चश्मा गुम करा दिया, गलत बात है, पर कोई नहीं, इसको ये मेरा ही चश्मा छोड़ो। यार कोई नहीं, इंटरेस्टिंग था, मज़ा आया, नहाए हम लोग, अच्छा था। अब आप लोग भी जाइए, मैं आपको बता दूंगा कैसे जाना कैसे नहीं जाना। मिनी व्लॉग भी डाल दूंगा, बड़ा व्लॉग भी डाल दूंगा। और बात ऐसी है कि वहाँ पे ज़्यादा कचरा वचरा मत फैलाना, क्योंकि जो सीक्रेट लोकेशन है तो सीक्रेट तो रहा नहीं अब, बट फिर भी आप लोग जाइएगा, घूमिएगा, मस्त एंजॉय कीजिएगा। तो आपको मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के लिए, तब तक के लिए बाय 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 बाय। सब्सक्राइब एंड शेयर दोनों कर देना, बड़े प्यार से बोल रहा हूँ मैं आज, पुकी बन के। सबको मिलते हैं हम नेक्स्ट व्लॉग, तब तक बाय बाय बाय। तेरे बिना फील बड़ा करिए अलोनी, देख
ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਆਏ ਤੇਰੇ ਸੋਹਣੀ ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਚਰਚੇ ਨੇ ਲਾਉਡ ਨੀ ਅਮਰ ਬਲੇ ਤੇ ਤੂੰ ਵੀ ਕਰਕੇ